हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो चलिए आज मैं दिखाती हूँ, मैंने मंगाया था यहाँ नायका से पार्सल। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। और देखिए मैंने ये मंगाया था यहाँ पे एक्वालॉजिका का। यहाँ पे मैंने ये सनस्क्रीन मंगाई थी और फेस वॉश मंगाया था, और ये मैंने मंगाई थी परफ्यूम। तो आपको मैं क्या करके दिखाती हूँ, चलिए। तो मैंने ये फर्स्ट बार मैं ट्राई करूँगी, और ये मैंने इसके बारे में बहुत सुना है, इस परफ्यूम के बारे में। तो मैंने आज ये ऑर्डर की है, मैं देखती हूँ कैसी है। तो चलिए इसको खोल के ओपन करके देखते हैं इसकी कैसी है स्मेल वगैरह। तो चलिए, तो मैंने यहाँ पे ये स्मेल की इतनी अच्छी, इसकी खुशबू थी बहुत अच्छी, और ये मुझे परफ्यूम मतलब एकदम बहुत ही अच्छी लगी है। तो इसके बाद देखिए मेरा ये कारनामा, मैंने यहाँ पे लगा लिया था सनस्क्रीन। मैं भूल गई कि मतलब सेम ही थे ना, फेस वॉश जैसा लग रहा था। तो मैंने ये फेस वॉश की जगह की सनस्क्रीन लगा ली। फिर मैं कह रही इसमें झाग क्यों नहीं आ रहा है